तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक सेटिंग ओपन किया हूँ। यह सेटिंग बहुत इम्पोर्टेंट है। यह हर एक के ओप्पो 5G फ़ोन में होता है। ऐसे 3 सेटिंग बताऊँगा जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यदि आपका ओप्पो 5G से बिल्कुल स्लो आवाज़ आ रहा हो, चाहे आपका स्पीकर फट गया हो, उस तीनों सेटिंग को आपको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा और आपका कितना भी स्पीकर ख़राब हुआ होगा ठीक हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको तीनों आपको कैसे इनेबल करना और कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने के बाद सबसे पहले आपको आना अपन एंड्रॉयड फ़ोन के सेटिंग में। तो ओप्पो फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद अब आपको आना है यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में। 3 सेटिंग बताऊँगा जिसको करने बाद ओप्पो 5G का आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। सबसे पहले आपको मीडिया को यहाँ पर फुल रखना है। मीडिया को फुल करने के बाद आपको नीचे आना रियल साउंड टेक्नोलॉजी, इस पर आपको क्लिक करना है। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो पहले इसको ऑन कर लेना है। तो ऑन कर लेते हैं। देन आपको 4 ऑप्शन दिखाई देगा, स्मार्ट, मूवी, गेम, म्यूजिक। तो यदि आप इसे स्मार्ट पे कर देंगे तो अब आपका आवाज़ बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं रिकॉनाइज लिखा है, बहुत ही इन्हेंस हो जाएगा। यदि आप मूवी देख रहे हैं तो मूवी कर सकते हैं, गेम खेल रहे हैं तो गेम पे कर सकते हैं, म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पे कर सकते हैं। नहीं तो आपको रियल साउंड को ऑन करके स्मार्ट पे कर देना है, काफ़ी अच्छा आवाज़ आएगा। तो यह सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है। देन यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो सर्च कर देते हैं। मोनो ऑडियो हर एक ओप्पो 5G फ़ोन में यह सेटिंग होता है। तो यह सेटिंग आपके ओप्पो 5G फ़ोन में बंद होता है तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर लेना है। तो चलिए ऑन कर लेते हैं। इसको ऑन करते ही आपका ओप्पो फ़ोन का आवाज़ ओप्पो 5G का 10 गुना बढ़ जाएगा। तो इसको ऑन कर देना है, यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इसको करने के बाद अब आपको बैक आना है। दोबारा आपको सर्च में आना है। यहाँ पर सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन पर जाके वर्जन पर क्लिक करने के बाद बिल्ड नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। डेवलपर ऑप्शन में थोड़ा सा आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक इम्पोर्टेंट सेटिंग दिखाई देगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह आपके ओप्पो 5G के आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। यदि आपका स्पीकर फट गया हो, चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तो इसको ऑन करते ही आपका ओप्पो 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यही तीनों आपको सेटिंग करना है। उसके बाद आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। और दोस्तों यदि आप ओप्पो 5G को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस टॉपिक पर वीडियो बनाया है, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो चल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।